ये फोन देखो, ये देखो, हो ये कोई नॉर्मल फोन नहीं है। तो रुको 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 रुको, मैं आपको बताऊंगा नहीं, दिखाऊंगा। आइए देखते हैं, मजा आएगा। ये देखो नॉर्मल बैग है। अब देखो जादू, ये तो पता ही होगा आपको क्या है। ये मेरा दिल है, बहुत नाजुक है, हल्का भी है। यहाँ पे लगाया और ये यूवी लाइट लिया। हो मजा आया। आपको पता है कैसे? इसका जो बैक है ये कलर चेंजिंग फ्लोराइड एजी ग्लास है। ये देखो यूवी लाइट मार रहे, इवन इस पर सनलाइट पड़ती है तो भी इसका कलर चेंज हो जाता है। ओके, तो ये फोन है वीवो का